बोल बंसी वारे की जय। बंसी वारे के द्वारे से पावन पुनीत सफर, कर्राटेदार सफर, सर्राटेदार सफर। और ये देख लीजिए ब्रज नगरी में कितने लोग विचरण रहे हैं कर। जय जय कीजिए। और ये यहाँ पर ऑटो फर्राटे रहे हैं भर। और हम कैला मैया का जयकारा रहे हैं कर। बोल कैला मैया की जय, चामुंडा मैया की जय। और अब भूतेश्वर बाबा भी आ गए हैं, छा गए हैं। जय जय की जय। और ये देखो आप कृष्ण नगरी का नज़ारा कर रहे हैं। ये भूतेश्वर क्षेत्र है हमारा और आने वाला है बाबा का द्वारा। जय हो दक्षा। जय जय की जय। जय शिव। जय हो। जय हो। जय जय की जय। मनीष बाबा की जय और लंबे हाथ की जय। जय जय की जय। आहा हा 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 हा। वाह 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 वाह। जी देखो जे का है वो, जे का है वो। आ जाओ। जय भोले की। आ जाओ। ये देखो सेठ जी भी आए गए हैं। आ जाओ, लड़ाई झगड़ा मत करो। इतने दिन है गए फिर महादेव। जय हो मेरे बाबा की। जय जय की जय। बोल भोले बाबा की जय। महादेव की जय। बोल भोले बाबा की जय। श्री भूतेश्वर महादेव की जय हो। जय। जय हो। सद्भावना हो। जय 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 हो। नंदी भगवान की जय हो। ओम नमः पार्वती शिवाय। बोलो शंकर भगवान की जय। श्री भूतेश्वर महादेव की जय। जय शिव। जय महादेव। जय हो। जय हो। जय हो। ये बाबा हैं, वो कह रहे हैं कि इतने दिनों के बाद आए हुए और एक बार से काम नहीं चले वो। हाँ, दो बार जयकारे लगाने पड़ेंगी। जाली आज 2 बार लगवाई दी ने बाबा ने। मनीष बाबा की इच्छा। और मेहनत जी कहाँ गए? लाला छोड़ने हैं स्कूल। जय हो। जय हो प्रभु। ये साइड है।